सर ये कौन सी जात है इसकी? ये सर ये पटेरा है। हाँ, पटेरा वो कहलाता है ये माशाल्लाह से। और इसका नाम माशाल्लाह से मैंने रखा हुआ है शेरा। अच्छा, बहुत खूब। और माशाल्लाह से ये काफ़ी टाइम से है मेरे पास, मैंने पाला है इसे। बहुत मेहनत की है इस पे माशाल्लाह से। आप देख सकते हैं इसकी हाइट वाइट। आपके पास ये कब से है ये? ये मेरे पास काफ़ी टाइम हो गया है इसको। ये देखें मस्तियाँ करता है। इसका नाम क्या रखा है आपने? शेरा नाम है इसका। शेरा नाम है? वाकई शेरा है ये? माशाल्लाह से झालर वालर चेक करें इसके। अच्छा, आप इसे कान शो कराएं जरा, कैसे कितने इंच के कान है? इसका बॉडी दिखाएं। कान चेक करें इसके। हाँ, अब चेस्ट, इसका चेस्ट दिखाएं आप। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह। बिल्कुल माशाल्लाह से बेहतरीन ब्रीडर है ये। हाँ, और इसकी ब्रीड भी माशाल्लाह से मेरे पास। अच्छा। और माशाल्लाह से एक ब्रीड है मेरे पास इसकी, बहुत माशाल्लाह से बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिला है मुझे इसका। बाकी आप देखें इसकी झालर वालर माशाल्लाह से। अच्छा, एक्टिव है माशाल्लाह से। अच्छा ये बताइए, जी जी आपका नाम? सर मेरा नाम शान है। शान साहब, ये बताइए कि इसके दांत कितने होंगे? ये माशाल्लाह से अभी 2 दांत से निकला है अभी जी। और अभी मतलब रिसेंटली 2 दांत का हुआ है ये जी। और अभी बढ़ने वाला है मतलब 3 दांत की तरफ आ रहा है अभी माशाल्लाह से। जी। उस टाइम में 4 दांत का हुआ है। जी, अच्छा, तो आप इसे सेल आउट करना चाहते हैं? जी बिल्कुल, ये मैं सेल आउट करना चाहता हूँ। दिल तो नहीं है, हाँ, लेकिन बस सेल आउट करना है मुझे। हाँ। क्योंकि सर आपकी डिमांड क्या है? मेरी डिमांड जो है लगभग मतलब 80 समथिंग। 80-85। अगर कोई 85 से अगर 60 से 65 देना चाहे तो? तो बहुत ज़्यादा लेस क्वांटिटी हो जाएगी कोस्ट, क्योंकि बहुत मेहनत से पाला है, बहुत माशाल्लाह से मेहनत की है। आपके सामने चीज़ है और देख लें आप, इससे कम में क्या होगा। ये कुछ कमा बेशी के चांस है नहीं है शान साहब? सर कमी पेशी की चांस ये है कि अगर आपके हवाले से कोई व्यूवर्स आता है तो उसके लिए कुछ कमी पेशी हो जाएगी, वो कांटेक्ट कर सकता है। अच्छा, तो उसके लिए हो जाएगा कुछ। अच्छा, आप अपनी लोकेशन बता दें और अपना फ़ोन नंबर बता दें। जी बिल्कुल सर, मेरी जो करंट लोकेशन है वो 4 के चौरंगी है। 4 के चौरंगी के नियरेस्ट है, कोई भी व्यूवर्स आके कॉल कर सकता है तो उसको हम पिक कर लेंगे, मसला नहीं है उसका। बाकी नंबर वगैरह जो है वो नीचे मतलब लिंक में शेयर कर देंगे हम आपसे। बाकी नंबर नहीं, आप है ना दे दें अब नंबर। बाकी नंबर आपको बता भी देते हैं। हाँ, बता दें आप। 03-122 जी 159491। वापिस से एक बार दवा और रिपीट करें सर। 03-122 159491। अच्छा भाई, हमारे व्यूवर्स को अगर ये आपका बकरा पसंद आया तो आपसे कांटेक्ट कर लेंगे, हैं? और क्या क्या है आपके पास? सर मेरे पास अभी ये रिसेंटली गुलाबी बकरी खड़ी हुई है जी। इससे अभी ब्रीड करी है माशाल्लाह से। और इसको भी देख लें आप। अब दिखा दें इसको भी। इसके कानों की लाइन दिखाएं। ये शान साहब क्या अभी ब्रीड से फारिग हुई है? ये बिल्कुल अभी ब्रीड से फारिग हुई है। तकरीबन कितने महीने हो गए? तकरीबन 2 महीने हो गए, 2 से 3 महीने हो गए। अच्छा अच्छा अच्छा। माशाल्लाह से इसके कान जो है वो 18-19 माशाल्लाह से लेंथ है इनकी। अच्छा, और बिल्कुल गुलाबी है ये। सींग वगैरह चेक करें इसके। जी, फिर आप चेक कराएं साइज क्या होगा इसका, हाइट क्या होगी? साइज चेक करें इसकी। हाँ हाँ, ये देखिए कान की लेंथ। हाँ माशाल्लाह हाथ की जितनी समझ लें। माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह से सिंग वगैरह सब गुलाबी हैं, इसके खुर गुलाबी हैं, नाक वगैरह सब गुलाबी है। इसके सिंग तो मुझे मार्बल के लग रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल मार्बल के स्ट्रक्चर पे हैं और बेहतरीन जैसे गुलाबी के होते हैं वैसी है इसकी सिंग। आप देख सकते हैं। इसकी हाइट वाइट बताएंगे? चेक करें आप। माशाल्लाह से इसके तन और खुर वगैरह सब गुलाबी हैं। आंखें चेक कर सकते हैं आप इसकी। आँख सर वाइट आँखें इसकी। बिल्कुल माशाल्लाह से। ये अभी फारिग हुई है माशाल्लाह से। अभी इसकी
हाइट वाइट माशाल्लाह से और निकलेगी। अभी फर्स्ट ब्रीड करी है इसने। अच्छा, इसकी डिमांड क्या रखेंगे आप? सर इसकी डिमांड जो है वो मैं 40 डिमांड कर रहा हूँ इसकी। 40 डिमांड कर रहा हूँ। ठीक है, इंशाल्लाह ताला कोई हुआ तो फिर इंशाल्लाह ये बताएंगे आपको। बिल्कुल बिल्कुल। आपका फ़ोन नंबर यही होगा इसके ऊपर जी भी? सर मेरा फ़ोन नंबर यही है जो मैंने अभी आपसे शेयर किया है। ठीक है, ठीक है। ठीक है सर। कोई भी व्यूअर्स वगैरह आपको ये जो पसंद आ जाए तो शान साहब से रब्ता कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू।